तो हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके मोबाइल में कॉल आ रहा है फिर भी आपको पता नहीं चल रहा है या फिर साउंड नहीं आ रहा है या मैसेज का साउंड नहीं आ रहा है, कुछ भी आपको मालूम नहीं चल रहा है, अगर आपको ये डाउट हो रहा है कि हमारा स्पीकर तो ख़राब नहीं हो गया है, तो रुक जाइए, पहले आप एक बार चेक कर लीजिए अपने फ़ोन को, उसके बाद मैकेनिक के पास जाइएगा। नहीं तो ऐसे अगर आप चले जाएंगे तो मैकेनिक आपका स्पीकर चेंज कर देगा। अगर फिर भी ठीक नहीं होगा तो आपका फालतू में पैसा वेस्ट हो जाएगा। तो पहले अपने फ़ोन को फुल चेक करिए, उसके बाद मैकेनिक के पास आपको जाना है। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने फ़ोन के सेटिंग को ढूंढ लेना है। जैसे सेटिंग को ढूंढोगे तो यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है, और जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ से स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे में आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो जैसे इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो कि सभी वॉल्यूम यहाँ से कम है। तो पहले सबको बढ़ा देना है, इस तरह से सभी को बढ़ा देना है। इस तरह से बढ़ाने के बाद आपका यहाँ पर साउंड चेक कर लीजिएगा कि आ रहा है कि नहीं आ रहा है। ऊपर में आप यहाँ पर जो भी आपका चालू होगा इसको पहले बंद कर देना है, यहाँ से किसी को भी ऑन नहीं रहने देना है। यहाँ पर अगर आप रखेंगे तो साइलेंट में आपका मोबाइल चला जाएगा। उसके बाद यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन होगा, तो पहले इस पर क्लिक कर लीजिएगा। और जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हो लिखा हुआ है कि जब ये अनेबल रहेगा तो ना आपका कॉल आपको आएगा तो पता चलेगा, ना यहाँ पर अलार्म बजेगा तो यहाँ पता चलेगा, कुछ भी साउंड ही नहीं फ़ोन करेगा। तो जब यहाँ पर ये ऑन रहेगा तो यहाँ पर चांद वाला ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। तो सबसे पहले जब यहाँ बंद करोगे तो ये चांद वाला ऑप्शन यहाँ से हट जाएगा। तो अपने फ़ोन में जब भी आप चेक करोगे तो ऊपर में देख लीजिएगा कि चांद वाला ऑप्शन तो नहीं है। अगर चांद वाला ऑप्शन है तो आप डू नॉट डिस्टर्ब वाला ऑप्शन को बंद कर दीजिएगा। जैसे ही बंद करोगे तो यहाँ से चांद वाला ऑप्शन हट जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, अपने वॉल्यूम वाले को इस तरह से क्लिक करना है, और जैसे यहाँ पर 2 डॉट दिखेगा तो इस पर क्लिक कर लेना है। तो इसको आप चेक कर लीजिएगा कि फुल, यहाँ पर पूरा फुल होना चाहिए। उसके बाद तो अपने फ़ोन में कोई भी म्यूजिक या फिर जो है साउंड बजा करके चेक कर लेना है। तो मैं यहाँ से म्यूजिक बजा करके चेक करता हूँ कि मेरा साउंड आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। तो मैं यहाँ से कोई भी बजा लेता हूँ, तो देख लीजिए यहाँ पर साउंड आ रहा है। तो देख सकते हो कि यहाँ पर मेरे में साउंड आ गया है। इतना सारा प्रोसेस करने के बाद अगर फिर भी आपके मोबाइल में साउंड नहीं आता है तो आपको मैकेनिक के पास जाना चाहिए, और वहीं पर आपका मोबाइल ठीक होगा। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह का इन्फॉर्मेशनल वीडियो इस चैनल पर आपको मिलता रहेगा।